हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के पास में बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, आज हम आपको महिंद्रा बोलेरो DI इंजन, जीप DI इंजन, पिकअप DI इंजन सबकी टाइमिंग एक ही होती है। उसकी टाइमिंग कैसे करते हैं वो बताते हैं। टाइमिंग मार्क कहाँ कहाँ होता है वो आपको अभी बताते हैं। फ्रेंड्स, ये महिंद्रा जीप का ब्लॉक है, पंप इसमें सेट किया हुआ है। इसके टाइमिंग मार्क्स, ये इसकी कैम पुली, ये इसकी क्रैंक पुली, ये इसकी पंप की पुली है। और पंप की पुली को जोड़ने के लिए बीच में आइडल गियर लगाया जाता है। ये इसका आइडल है। क्रैंक और कैम की टाइमिंग होती है, ये बिंदु एक क्रैंक की गिरारी पर बिंदु लगा हुआ है और एक कैम पी, और इसी तरह इसके विपरीत इधर दो बिंदु लगी हुई है, दो आइडल गियर पर, दो क्रैंक पुली पर, और ऊपर दो के बीच में एक आता है पंप और आइडल। आपको यहाँ से क्रैंक टॉप पर लेना होता है। अभी हमारे पिस्टन डाले हुए नहीं है, सीधी क्रैंक आपको टॉप पे बताते हैं। 1 नंबर टॉप पे होना चाहिए। पंप की टाइमिंग चेक करने के लिए वो मार्क भी होता है, और एक तरह से यहाँ ये इसकी स्प्रिंग होती है, ये टॉप पर होती है। ये वाल है, ये पंप का 1 नंबर वाल टॉप पर होना चाहिए।